अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सफदर अली। आप देख रहे हैं थल न्यूज़। एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। तो आप दोस्तों से गुजारिश है कि जो हमारे चैनल को नए देख रहे हैं उनसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर करें ताकि हमारी इस तरह की वीडियो आप तक जल्द अज जल्द पहुंचती रहें। आज हम बात करेंगे, अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को हर लिहाज से बहुत कुछ नवाजा है। खूबसूरती और सैर तफरी के लिहाज से पाकिस्तान बहुत खूबसूरत मुल्क है। हमारे मुल्क में किसी चीज़ की कमी नहीं है। आज हम एक खूबसूरत मुकाम पर मौजूद हैं जो तफरीह के लिहाज से बहुत अच्छी जगह है। इसको हैड सागर कहते हैं। हैड सागर का नाम इसलिए रखा गया कि इसके साथ एक गांव है जिसका नाम है सागर कलां, इसलिए इस हैड का नाम सागर रखा गया। लोग संडे और फ्राइडे को अपनी फैमिली के साथ आते हैं और खूब लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। हैड के साथ पार्क भी बनाया गया जिसमें बच्चों के लिए झूले वगैरह भी लगाए गए हैं। इस हैड की ख़ास बात यह है कि यहाँ पुलों के जंक्शन बनाकर एक नहर को ऊपर से और एक को नीचे से गुजारा गया है। यही हैड की खूबसूरती है। इसके साथ ही ज़िला हफ्ज़ाबाद है। हफ्ज़ाबाद के लोग काफ़ी तादाद में संडे को विज़िट करने के लिए आते हैं। लोग, अगर आपका भी सियालकोट या गुजरात विज़िट हो तो इस जगह पर लाजमी आएँ। आपको ये मैं बताता हूँ कि ये एक ऊपर से जो नहर जा रही है ये हैड खानकी से निकलती है और जो नीचे से गुजर रही है वो हैड कादराबाद से आती है। ये दोनों नहरें एक ही दरिया से आती हैं। तो यहाँ हैड सागर यानी हफ्साबाद के साथ यहाँ पुल बांध कर एक को ऊपर से और एक को नीचे से गुजारा गया है। ये बहुत ही खूबसूरत जगह है। आप आएँ और विज़िट करें।